अली रोजाना शहर की ट्रैफिक और कम तनख्वाह के दबाव से थक चुका था, लेकिन उसने अपने दादा के गांव में खाली जमीन में इम्कानात देखे। शुरू में सिर्फ 3 गायें खरीदी और खुद हर काम किया। चलो बारिश में काम करते हैं। एक रात एक गाय बीमार हो गई। अली उसके पास पूरी रात बैठा रहा। आज अली का फार्म कामयाब है और लोग इसे मिल्क इंजीनियर कहते हैं। कामयाबी शहर में नहीं बल्कि सही फैसले में होती है।